الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والقرآن الحميد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلغ الأولى بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجمال يا سيد البشر من وجهك المنير لقد نبل القمر لا يمكن الطلاء كما كان حقه بعد خدا بزرگ کوئی قصہ مختصر خشک شاخوں کو تازہ غلام دیتے ہیں عہد دینی کو پھر سے شباب دیتے ہیں پڑھنے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم آج بھی وہ تیرے سلام کا جواب دیتے ہیں اور میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ بدبخت ہے بد قسمت ہے وہ شخص جو قیامت کے دن میرا چہرہ نہیں دیکھ سکے گا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا بد نصیب اور بدبخت کون شخص ہے جو قیامت کے دن آپ کا چہرہ نہیں دیکھ سکے گا؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو مجھ پر درود پاک نہ پڑھنے والا ہوگا۔ اور میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے میرے صحابہ بتاؤ تم میں سے کون قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب ہونا چاہتا ہے؟ تو سب صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ ہم سب آپ کے قریب ہونا چاہتے ہیں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر جتنا زیادہ درود پاک پڑھنے والا ہوگا۔ تو جو جتنا کثرت کے ساتھ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھے گا قیامت کے دن حضور کے اتنا ہی قریب ہوگا۔ اور میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا زینوا مجالسکم بالصلاۃ علیکم فإن صلاتکم علیکم نور لکم یوم القیامۃ۔ فرمایا اپنی مجلسوں کو محافل کو مجھ پر درود پاک پڑھ کر مزین کرو، تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا یہ قیامت کے دن تمہارے لیے نور ہوگا۔ تو ہم اپنی مجلس کو محفل کو خوبصورت بنانے کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود پاک نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ تمام ان کا بڑی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا محبوب رب العالمین۔ آج قرآن پاک مکمل ہوا اس کے سلسلہ میں چھوٹی سی محفل منعقد کی گئی ہے۔ حافظ تجمل صاحب حافظ مبشر صاحب بڑی مبارکباد کے لائق ہیں کہ انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ ہمیں پورا ماہ قرآن کریم سنایا، اور وہ بھی قسمت لوگ ہیں کہ جنہوں نے پورا قرآن کریم ان کے پیچھے سنا، کیونکہ میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ اجرتان، کہ جس نے کتاب اللہ سے ایک حرف پڑھا اس کے لیے نیکی ہے، اور اس نیکی کا ثواب کتنا ہے؟ وہ حاصل ہو تو بھی اجر انسان کا ایک نیکی کا ثواب 10 گنا ہے۔ اور فرمایا میں یہ نہیں کہتا لا اقول الف لام میم حرف بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف، فرمایا میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے بلکہ الف ایک حرف ہے لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے، یعنی جو الف لام میم پڑھے تو اس کو 30 نیکیاں ملتی ہیں، تو یہ تو اس کا عالم ہے۔ جو الف لام میم پڑھے تو اس کو 30 نیکیاں ملتی ہیں، جو پورا قرآن پڑھے اور سنے اس کے ثواب کا کیا عالم ہوگا؟ اور میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اقرأ القرآن فإنه یأتی یوم القیامۃ شفیعا لصاحبہ، فرمایا کہ قرآن کریم کی تلاوت کرو کیونکہ قیامت کے دن یہ اپنے قاری یعنی پڑھنے والے کی شفاعت کرے گا۔ اور فرمایا ان الذی لیس فی جوفہ شیء من القرآن کالبیت الحرم، فرمایا کہ جس کے سینے میں قرآن کا کچھ حصہ نہ ہو وہ بیان گھر کی مانند ہے۔ اور میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ نے ہمیں طریقہ بتلایا کہ اگر کوئی شخص دعویٰ کرے کہ مجھے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت ہے تو اس کی پہچان کا طریقہ کیا ہے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص یہ جاننا چاہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں تو وہ دیکھے کہ اگر اس کی قرآن کے ساتھ محبت ہے یعنی قرآن پڑھتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے تو سمجھے کہ اس کی اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت ہے۔ اور حضرت سعد بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل سے محبت کی علامت وہ قرآن سے محبت ہے، اور قرآن سے محبت کی علامت وہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہے۔ اگر کوئی اللہ تعالیٰ سے محبت کا دعویٰ کرے تو آپ دیکھیں گے کہ اس کی قرآن کے ساتھ
हैं कि उसकी नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ मोहब्बत है या नहीं है। तो अगर नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ उसकी मोहब्बत कामिल है तो पिछले दोनों दावे में मसज्जा है। और मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, जिस जमरे में कुरान होगा वो आग से महफूज रहेगा। तो सहाबा ने अर्ज किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे क्या मुराद है? तो आपने फरमाया, इससे मुराद वो मुसलमान है कि जिसके सीने में कुरान होगा वो आग से महफूज रहेगा, कि जिसके सीने में कुरान होगा वो जहन्नम की आग से महफूज रहेगा। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला ने रिवायत है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने कुरान पढ़ा और उसे हिफ्ज किया और उसके हलाल को हलाल जाना और उसके हराम को हराम जाना, तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसे जन्नत में दाखिल फरमा देगा। कि जिसने कुरान पढ़ा उसने हिफ्ज किया और उसने हलाल को हलाल जाना और उसके हराम को हराम जाना, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल फरमा देगा और उसकी शफाअत उसके घर वाले ऐसे 10 अफराद के हक में कौन फरमाएगा कि जिन पर गुनाहों के सबब जहन्नम में जाना वाजिब हो चुका था। तो उस हाफिज़े कुरान की वजह से अल्लाह ताला उसके खानदान के 10 ऐसे अफराद को जन्नत में दाखिल फरमाएगा कि जिन पर गुनाहों के सबब जहन्नम में जाना वाजिब हो चुका था। और मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुरान पाक की फजीलत को बयान करते हुए आपने फरमाया कि हर चीज का कोई ना कोई दिल होता है, हर चीज का दिल होता है, और कुरान का दिल सूरह यासीन है, और जिसने एक मरतबा सूरह यासीन को पढ़ा उसे 10 मरतबा कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा। सूरह यासीन के मुतल्लिक एक हकायक जिक्र की गई है, इमाम नासिरुद्दीन बेरहमतुल्लाह, आप बहुत बड़े मुफस्सिर कुरान है, एक मरतबा आप बीमार हो गए, 70 की हालत आकर ताली हो गई, बेहोश थे, लोगों ने समझा कि ये फौत हो गए हैं, मुर्दा समझ कर आपको दफना दिया, जरीर से तकफीर किया, आपको दफना दिया। जब रात को आप बेदार हुए, आपने अपने आप को कब्र में फूट पाया, तो आप बड़े परेशान हुए, बड़े डर गए कि अब इस कब्र से मैं किस तरह निकलूंगा। तो इसी बेचैनी के आलम में उन्हें नबी करीम अलैहिस्सलाम का एक फरमान याद आ गया कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसे कोई परेशानी हो, कोई मुश्किल हो, 40 मरतबा सूरह यासीन पढ़े, अल्लाह ताला उसकी मुश्किल आसान फरमा दे। तो जब हुजूर का ये फरमान उन्हें याद आया तो सूरह यासीन की तिलावत उन्होंने शुरू कर दी, 39 मरतबा सूरह यासीन पढ़ी। तो जब उन्होंने देखा कि कोई शख्स कब्र को खोल रहा है, कफन चोर कब्र को खोल रहा है, तो उन्होंने अपनी मोमिन की विरासत से देखा कि कोई कब्र को खोल रहा है, तो 39 मरतबा उन्होंने ऊंची आवाज से पढ़ा, 40वीं मरतबा आस्था आवाज से उन्होंने पढ़ा कि कहीं वो डर के भाग ना जाए। तो इधर आपने 40 मरतबा सूरह यासीन को मुकम्मल किया, तो उधर कफन चोर ने पूरी कब्र खोल दी। जब उसने कब्र खोल दी तो आप बाहर आए, तो वो तो देख के डर गया, उसका दिल फट गया, वो तो चल बसा, लेकिन आपने सोचा कि मैं अगर अभी शहर में गया तो लोग देख के डर जाएंगे कि मुर्दा उठ के आ गया। तो आप रात के वक्त गए और रात के वक्त जाकर शहर की गलियों में आप ऐलान करने लगे कि मैं नासिरुद्दीन भी हूं, कि तुम लोगों ने मुझे मुर्दा समझकर दफना दिया था, लेकिन मेरे पर 70 की हालत आ रही थी, मैं जिंदा हूं। तो सूरह यासीन की बरकत आप देखिए कि अगर कोई शख्स 40 मरतबा सूरह यासीन पढ़े तो मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जितनी भी बड़ी मुश्किल हो उसको अल्लाह ताला आसान फरमा देंगे। तो हम तरह तरह के ताबीज आजमाते हैं, ये ताबीज भी आजमा कर देखिए तो दरबार मुस्तफा से आया कि अगर कोई मुश्किल जो कोई परेशानी आ जाए तो 40 मरतबा सूरह यासीन पढ़ के रख के हुजूर दुआ करें, इंशाल्लाह आपकी वो मुश्किल आसान हो जाएगी। और आजकल हर कोई रिस्क की वजह से, तंगदस्ती की वजह से परेशान है, और इसका नुस्खा भी हुजूर के सहाबा ने हमें अता फरमाया। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह तआला, जब आप बीमार हो गए, मर्ज़ुल मौत में मुब्तला हुए, तो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला आपकी इयादत के लिए तशरीफ लाए। तो जब आपके पास आए तो उन्होंने पूछा कि आपको क्या तकलीफ है, तो अर्ज की अपने गुनाहों की, पूछा आपकी कोई ख्वाहिश हो तो अर्ज की अपने रब की रहमत की, तो फिर पूछा आपके लिए कोई तबीब ना उठा दे, तो उन्होंने कहा कि मुझे तबीब ने ही तो बीमार किया है। तो हजरत उस्मान गनी ने फरमाया कि आपके लिए कुछ हदिया दे दे, तो उन्होंने कहा कि तहायफ को मैंने अपनी जिंदगी में अपने आप से दूर रखा और ये मौत के वक्त आप मुझे दे रहे हैं। तो हजरत उस्मान गनी ने फरमाया कि आपकी वफात के बाद आपकी बेटियों के काम आएगा। तो हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाने लगे, फरमाया क्या तुम्हें मेरे बाद मेरी बेटियों पर तंगदस्ती का खौफ है, हालांकि मैंने उनको रोजाना सूरह वाकिया पढ़ने की तरकीब की है।
क्योंकि मैंने नबी करीम अलैहि सलातो सलाम को फरमाते हुए सुना कि जिसने हर रात सूरह वाकिया को पढ़ा वो तंगदस्ती से दूर हो जाएगा, कि उससे तंगदस्ती दूर हो जाएगी। तो अगर रिज़्क की वजह से हमें परेशानी है, घर में तंगदस्ती है, तो अपने घर में सूरह वाकिया का माहौल बना ले, तो इंशाल्लाह जो रिज़्क की तंगी है वो दूर हो जाएगी और फराकी आ जाएगी और दशादा रिज़्क हो जाएगा। और नबी करीम अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया कि जिस शख्स ने कुरान की एक सूरत है जिसकी 30 आयात है और वो अपने पढ़ने वाले की क़यामत के दिन शफाअत करेगा और अब तारा उसकी शफाअत को कबूल भी फरमाएगा। और वो कौन सी सूरत है? फरमाया कि सूरत मुल्क तबारक अल्लाह 29वां वाला की पहली सूरत। तो जो शख्स इस सूरत को रोजाना पढ़ेगा तो क़यामत के दिन ये उस बंदे की हक में और आपके बारे में शफाअत करेगी और अब तारा इसकी शफाअत को कबूल फरमाएगा। और रामायण के साकर ने अपनी तारीख में हजरत अली सदी अल्लाह तआला से रिवायत किया, फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया कि तुम से पहले लोगों में से एक शख्स था, वो फौत हो गया, तो जब उसको दफना दिया गया तो उसके पास सूरत मुल्क तबारक अल्लाजी के सिवा कुरान मजीद जैसे और कुछ ना था। जब फरिश्ते उसके पास सवाल करने के लिए आया तो ये सूरत उन फरिश्तों के सामने आ गई। फरिश्तों ने कहा कि तू अल्लाह ताला की किताब यानी कुरान से है, हम तुम्हारी नाराजगी नहीं चाहते, अगर तुमने इस बंदे की शफाअत करनी है तो रब के हुजूर हाजिर हो जाओ। तो वो सूरत रब के हुजूर हाजिर होती है और अर्ज करती है, या बारी ताला, क्या तू ऐसे बंदे को तहन्नुम में डालेगा कि जिसके सीने में मैं हूं, कि ऐसे बंदे को तो अजाब देगा कि जो मुझे रोजाना पड़ता था। तो अल्लाह ताला ने फरमाया क्या तू नाराज हो गई है? तो सूरत ने अर्ज की, या बारी ताला, मुझे हक हासिल है कि मैं नाराजगी का इजहार करूं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुझे इस बंदे के बारे में इख्तियार दिया। तो फिर वो सूरत आती है, कब्र में उस फरिश्ते को दूर करती है और उस पढ़ने वाले के मुंह के साथ अपना मुंह लगाती है और कहती है खुश आमदीद उस पढ़ने वाले के लिए और खुश आमदीद उन कदमों के लिए जिन्होंने कयाम किया मुझे पढ़ा। तो जब नबी करीम अलैहि सलातो सलाम ने ये वाक्य बयान किया तो उस वक्त तमाम सहाबा ने, बच्चे बूढ़े आजाद गुलाम सब ने इसको याद कर दिया और तमाम इसकी तिलावत करते थे। और नबी करीम अलैहि सलातो सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो हर फर्ज नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ता है तो मौत के अलावा कोई चीज जन्नत की आली आय नहीं हो सकती उसके दरमियान। कि अगर 5 वक्त नमाज पढ़ता है उसके बाद आयतल कुर्सी रोजाना पढ़ता है कि हर नमाज के बाद पढ़ता है, फरमाया जब वो फौत होगा तो सीधा जन्नत में जाएगा। तो मौत ही सिर्फ उसके दरमियान आय हो सकती है। तो नबी करीम अलैहि सलातो सलाम की जुबान से अल्फाज निकले हैं तो हमें इस पर यकीन है, लेकिन इसके लिए हमें करना क्या होगा कि अगर हमने इस फजीलत को पाना है तो पहले तो हमें 5 वक्त नमाज पढ़ना पड़ेगी, हर नमाज के बाद इस आयत को पढ़ना पड़ेगा। तो जब इस आयत को पढ़ेंगे तो जब इस दुनिया से चले जाएंगे तो मौत के बाद सीधे जन्नत में जाएंगे, क्योंकि नबी करीम अलैहि सलातो सलाम का यह फरमान है। और मेरे आला हजरत इमाम आले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, हमें बताया कि हुजूर की बात पर यकीन किस कदर करना है, कि हुजूर अलैहि सलातो सलाम की बात पर यकीन किस कदर करना है। एक मरतबा आप कश्ती में हज के लिए जा रहे थे, रास्ता में सख्त तूफान आ गया, इतना सख्त तूफान आ गया कि लोग चीखने चिल्लाने लगे कि आप कश्ती हमारी डूब जाए। तो आला हजरत फरमाने लगे कुछ नहीं होगा, सबर करो, बैठ जाओ, कुछ नहीं होगा। तो लोगों ने कहा कि आपने ये तरीक कहा कि आप हमेशा कुरान से सुनाते हैं, इधर तूफान तो देखो कितना सख्त है और आप कह रहे हैं कि कुछ नहीं होगा। तो आला हजरत फरमाने लगे कुछ नहीं होगा, बैठो सबर करो। तो कुछ देर ठहरी, कश्ती किनारे जा रही, तो तमाम लोग इमाम आले सुन्नत आला हजरत की कदमों में गिर गए और कहने लगे कि बाबा जी आपने कहा था, बुजुर्गों आपने कहा था कि कश्ती नहीं डूबेगी। तो आपने फरमाया मैंने नहीं कहा था, बल्कि मेरा मेरे रब रसूल के बातों पर यकीन था, क्योंकि मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कश्ती में सवार होने की दुआ सिखलाई थी, मैंने दुआ पढ़ी थी, मेरा यकीन था चांद टूट सकता है, तारे गिर सकते हैं, सूरज अपनी जगह छोड़ सकता है, पर मेरे मुस्तफा का फरमान कभी गलत नहीं हो सकता। मेरे मुस्तफा के अलैहिस्सलाम ने दुआ सिखलाई थी, मैंने दुआ पढ़ी थी, मेरा यकीन था मेरी कश्ती कभी डूब नहीं सकती। तो इसी जुबान अंदर से ये जुमले निकले, फरमाया कि जो हर नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेगा तो अल्लाह अज़्ज़ा वज़ल उसको जन्नत में आता जन्नत में सीधा दाखिल फरमाएगा। कि एक मौत ही सीधे उसके दरमियान पड़ता है, जब वो फौत होगा तो सीधे जन्नत में जाएगा। और कुरान करीम की मोहब्बत के बारे में एक साता से मुसलमान का वाक्य समाप्त।
की थी और अपने दिलों में कुरान की मोहब्बत को समा ली थी। एक सादा सा मुसलमान था, जब वो फोत हो गया तो जिलों तक फिर की लोगों ने दफन कर दिया। जब वापसी आने लगे तो देखा कि उसकी कब्र से खुशबू निकल रही है, जिस खुशबू ने इर्द गिर्द को मुअत्तर कर दिया। तो इसके बाद तमाम लोग अपने घरों को चले गए, एक बुजुर्ग अपने घर की तरफ नहीं गए बल्कि जो मदफून था उसके घर की तरफ चले गए। जाकर इसकी बीवी से पूछो तो सही कि इसका कौन सा अमल था कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इसे ये मकाम अता करवाया कि इसकी कब्र से खुशबू निकल रही है। तो जब उसकी बीवी के पास आए तो उसने तो अपना रोना धोना शुरू कर दिया कि हम मारेंगे, उजड़ेंगे, बच्चे यतीम हो गए, हमारा अब कोई सहारा नहीं। तो बुजुर्गों ने फरमाया कि सब्र करो, जो चला गया वो वापस नहीं आ सकता, अब सब्र के अलावा कोई चारा नहीं। तो कुछ देर ना होश होने के बाद वो बुजुर्ग खुद रोना शुरू कर दिया उन्होंने। तो बीवी ने पूछा उसने कि आप क्यों रह रहे, क्यों रो रहे हैं? तो बुजुर्ग ने कहा कि तुम्हारे शोर का कौन सा ऐसा वक्त था कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने तेरे शोर की कब्र को खुशबू से मुअत्तर कर दिया। तो उसने कहा मैंने रोया तो कोई अमल नहीं देखा, लेकिन बस इतना मुझे याद है कि जब वो रोजाना सुबह के वक्त उठता था वो एक किताब उठाता था, उसको चूमता था, सीने से लगाता था और कहता था मालिक मैं इस कुरान को नहीं जानता, मैं इस किताब को नहीं जानता, मैं इसके माना मफूम को नहीं जानता, मैं इसकी तालीम नहीं जानता, लेकिन तूने जो भी लिखा है हक लिखा है सच लिखा है, जो भी लिखा है हक लिखा है सच लिखा है। तो इसी तरह रोजाना करता था। तो जाती हो रोजाना इसी तरह सुबह के वक्त करता था। तो जब बुजुर्ग ने अरमानी खोली और उठाकर उस किताब को देखा तो कुरान पाक था। यार जरा गौर करो, एक सादा सा मुसलमान सिर्फ कुरान से इतनी मोहब्बत करे कि रोजाना उसको झूमे और सीने से लगाए, अगर चाहे उसको पढ़ना नहीं आता सिर्फ यही कहे कि मालिक जो भी लिखा तो हक लिखा है सच लिखा है। तो जो कुरान को याद करे, रोजाना उसकी तिलावत करे और युद्ध करे और उस पर अमल करे तो उसका क्या मुकाम होगा? मेरे नबी अकरम अलैहि सलातो वसलाम ने इरशाद फरमाया मन कारा अल कुरान व अमिल बिमा फीही उनमें सारे दल बाद में लौट आएगा। फरमाया कि जिसने कुरान पढ़ा और उस पर अमल किया तो उसके वालिदैन को कयामत के दिन एक ताज पहनाया जाएगा। तो ताज कैसा होगा? फरमाया दूर असर में दो शमसी, फरमाया उस ताज की रोशनी इतनी होगी कि सूरज से भी ज्यादा होगी। फरमाया जन्नत को भिन्न अभी अभी आगा और तुम्हारा उस शख्स के बारे में क्या गुमान है जो खुद कुरान पढ़े और उस पर अमल करे। ये तो उसके वालिद की शान है या उसकी वालिदा की शान है कि उनको ऐसा ताज पहनाया जाएगा कि जिसकी रोशनी सूरज से भी ज्यादा होगी और फरमाया कि जो खुद कुरान पढ़े और उस पर अमल करे तो उसका क्या आलम होगा। लेकिन अफसोस आज हम कुरान के लिए पढ़ते तक थे सारा साल, कुछ लोग तो रहने के रमजान में कुरान की तिलावत करते हैं, कुछ है सारा साल नहीं पढ़ते। तो लेकिन इसी वजह से हमें परेशानी और दुखों ने लपेट रखा है कि कुरान करीम की हम तालीम से दूर हो गए हैं, कुरान से हमारा रिश्ता कमजोर हो गया है। तो इसी वजह से हमें दुखों ने तकलीफों ने परेशानियों ने घेर रखा है। तो अपना रिश्ता कुरान करीम के साथ मजबूत कीजिए। कुरान करीम तो हर घर में होता है लेकिन अफसोस की बात यह है कि पढ़ता कोई नहीं, कि अगर बात हो तो उसमें सब शामिल नहीं होते। 100 में से 5% भी पढ़ते हैं तो इसमें यह नहीं है कि सारे नहीं पढ़ते, कुछ पढ़ते होंगे लेकिन अक्सर की बात यह हो रही है कि अक्सर नहीं पढ़ते। अगर घर में हम कुरान पढ़ेंगे तो इसकी बरकत कितनी होगी? हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जिस घर में कुरान पढ़ा जाता है तो वह घर अपने रहने वालों के लिए कुशादा हो जाता है और उसमें रिज़्क की फराकी हो जाती है, अपने रहने वालों के लिए कुशादा हो जाता है और फरिश्ते उस घर में दाखिल होते हैं और शयातीन उस घर से निकल जाते हैं। और जिस घर में कुरान नहीं पढ़ा जाता तो तंगदस्ती उसमें आ जाती है और अपने रहने वालों पर वो तंग हो जाता है, फरिश्ते उस घर से चले जाते हैं, शयातीन आ जाते हैं। तो आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि जिस घर से रहमत के फरिश्ते चले जाएं, शयातीन आ जाए तो उस घर में बरकत कैसे हो सकती है, और जिस घर में रहमत के फरिश्ते आ जाए शयातीन निकल जाए तो उसमें रहमत ही रहमत और बरकत ही बरकत होगी। तो इसलिए अपने घरों में कुरान करीम की तिलावत का मामूल बना लीजिए, अपने घरों में कुरान करीम की तिलावत का मामूल बना लीजिए। अगर चाहे रोजाना एक रुको ही पढ़े लेकिन रोजाना इस्तकामत के साथ कुरान करीम की तिलावत कीजिए और अपने बच्चों को भी कुरान करीम की तालीम दिलवाइए। कि नबी अकरम अलैहि सलातो वसलाम ने इरशाद फरमाया जब इंसान फौत हो जाता है इज़ा मातल इंसान इनकाता अनवाब अमलु इल्ला मिसलाता, कि जब इंसान फौत हो जाता है तो उसको पीछे कोई चीज नहीं आती सिवाय तीन चीजों के। तीन चीजों का मरने के बाद भी पैदा होता है, वो
तीन चीजें कौन सी है? फरमाया एक सदका जारिया और दूसरा इल्म नाफे, कि जो दीन की तालीम आपने पढ़ी मरने के बाद भी उसका फायदा होगा, और तीसरी नेक औलाद, कि अगर पीछे कोई नेक औलाद होगी पीछे से दुआ करेगी तो उसका फायदा होता रहेगा। तो दुआ पीछे से इसीलिए करेगी कि जब उसको पता होगा कि हमने पीछे परिवार बयान के लिए या रिश्तेदारों के लिए दुआ करनी है, वो किस तरह मालूम होगा कि जब उसने दीन की तालीम पढ़ी होगी, जब उसको पता होगा कि हमने अपने वालिदैन के लिए या अपने रिश्तेदारों के लिए पीछे से सवाब पहुंचाना है। और आप वैसे भी एक चीज का अंदाजा लगा लीजिए, इस बात को ध्यान में रख लीजिए कि मिसाल के तौर एक बंदा सारी उम्र पढ़ता रहता है, 30 साल उसने डिग्री हासिल की, डिग्रियों का देर न किया, लेकिन जब डिग्री मुकम्मल हो गई तो आखिर में उसी वक्त उसको मौत आ जाए तो उन कागजों का कोई फायदा नहीं, तो उस कागजों से उसका वालिद या उसका भाई नौकरी नहीं कर सकता, तो उन कागजों का कोई फायदा नहीं। लेकिन अगर किसी ने तालीम दीन की तालीम पढ़ी है तो वो उस दुनिया से चला जाए तो उससे दुनिया में भी इसका फायदा होगा और आखिरत में भी इसका फायदा होगा। तो जरूर अपने बच्चों को हाफिज़े कुरान बनाइए और दीन का आलिम बना दीजिए। अगर सारे ये नहीं कहता कि 5 बच्चे हैं 4 है तो सबको बनाए, अपने एक बच्चे को जरूर बनाइए, तो इसका फायदा हमें दुनिया में भी होगा और आखिरत में भी होगा कि आखिरत में हमारी बख्शिश का जरिया बन जाएगा। अल्लाह ताला के कायनात की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। हमने रमजान और मुबारक के रोजे रखे, सहर की अफ्तारी की, अल्लाह पाक उसको भी कबूल फरमाए। वमा अलैका इल्लल बलागुल मुबीन।